एक छोटी सी बिल्ली थी, मिन्नी। उसे धूप में बैठना बहुत अच्छा लगता था, जहाँ उसकी माँ भी आराम कर रही थी। एक दिन मिन्नी ने एक तितली देखी और वह उसके पीछे पीछे दौड़ी। तितली उड़कर माँ के पास चली गई, जिसने उसे प्यार से देखा। तितली फिर उड़ गई और मिन्नी उसका पीछा करते हुए गिर पड़ी। मिन्नी को चोट नहीं लगी, लेकिन वह डर गई। माँ तुरंत उसके पास आई और मिन्नी को प्यार से चाट लिया। मिन्नी फिर मुस्कुरा दी और अपनी माँ के पास ही धूप में सो गई।